अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपका होस्ट मोहसिन खान अब्बासी और आप देख रहे हैं एम के ट्रैक्टर्स इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल। एम के ट्रैक्टर्स इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल में खुशामदीद दोस्तों। आज की इस वीडियो में दोस्तों आपको दिखाने जा रहा हूं 385 2015 मॉडल। तो दोस्तों मुकम्मल देखिएगा, मिल्लत का ट्रैक्टर है 385। तो इंशाल्लाह वीडियो आपको पसंद आने वाली है। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आपको इसका रिव्यू करवाते हैं। फ्रंट से दोस्तों इसका बम्पर देख सकते हैं, माशाल्लाह बेहतरीन बम्पर लगा हुआ है इसका, देख सकते हैं। फ्रंट की दोस्तों ये जाली मुकम्मल देख सकते हैं। शो की दोस्तों अगर बात की जाए तो माशाल्लाह शो बहुत ही प्यारा खड़ा है, इसका बेहतरीन शो है। बहुत ही खूबसूरत शो ये दे रहा है दोस्तों। स्पिंडल माशाल्लाह जी इसके बिल्कुल बेदाग हैं, साफ सुथरे स्पिंडल पड़े हैं। तो टायर्स की दोस्तों बात अगर की जाए तो दोस्तों टायर इसके अच्छी कंडीशन में मिलने वाले हैं। ये देख सकते हैं इसका रिम का रिव्यू भी, टायर्स की डिब्बी वगैरह भी देख सकते हैं, अच्छे हैं, चलने वाले टायर हैं दोस्तों। चेसी कलर दोस्तों इसका बेहतरीन कलर है, बिल्कुल अच्छी कंडीशन में खड़ा है कलर। डेल्फी का इसे पंप लगा हुआ है, ये देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे आप दोस्तों। चेसी कलर तो बहुत ही प्यारा दे रहा है, ऊपर नीचे से दोस्तों आप देख सकते हैं, नज़र डाल सकते हैं। माशाल्लाह 15 मॉडल गाड़ी है, तो चेसी कलर लाजवाब है इसका। तो ये बैटरी चार्ज कर रहे हैं ऑनर, ये लगा हुआ है इसको अडेप्टर भी, और ये बैटरी चार्ज हो रही है इसकी। तो सलग स्टार्ट है, गाड़ी बेहतरीन है। ये डैशबोर्ड का रिव्यू आपको करवाते हैं इसका, ये देख सकते हैं दोस्तों। बाकी ये सीट की पोर्शन वगैरह खूबसूरत की गई है। हैंड ब्रेक भी आप इसकी देख सकते हैं। बॉडी गार्ड फ्रंट से लेफ्ट साइड का लुक, ऊपर से भी देख सकते हैं, कोई दाग नहीं है। साइड से बैक टायर की दोस्तों अगर बात की जाए तो जनरल में इसके टायर आपको मिलने वाले हैं। जनरल में बड़े टायर हैं दोस्तों, बेहतरीन 18 या 15-30 के टायर्स हैं, और रिम बिल्कुल बेदाग रिम है, ये देख सकते हैं आप पूरा। आपको मुकम्मल इसका जो है रंग दिखा देते हैं। तो टायर्स की है गुड्डी वगैरह चेक कर सकते हैं कितनी है, कितने पॉइंट्स हैं इसके। तो बैक भी आपको इसकी दिखा देते हैं। हिच और इसकी टॉप लिंक दोस्तों आपको इंस्टॉल नहीं है इसमें, वो नहीं मिलेगी। बाकी ये गाड़ी देख सकते हैं आप, जेन्युइन हालत में है। राइट साइड का मॉडल, बैक साइड से अब आ गए दोस्तों इसकी राइट साइड पे। राइट साइड से टायर देख सकते हैं, बिल्कुल बेहतरीन कंडीशन में है। शो कलर भी बहुत प्यारा है दोस्तों, राइट साइड से भी। ये दोस्तों थोड़ा सा अंधेरा है, इसलिए आपको फ्लैश ऑन करके इसका चेसी भी दिखा देते हैं। ये राइट साइड वाला दोस्तों चेसी का है। और ये दोस्तों नीचे जो है ये ऑयल इसका चेंज किया गया है, इसीलिए ये है, कोई लीकेज वगैरह इसमें नहीं है। या कोई दोस्त को कोई इशू नज़र आ रहा है तो कोई इशू नहीं है इसका। राइट साइड वाला टायर दोस्तों बेहतरीन कंडीशन में खड़ा है।
सी पटरी आपको नज़र आ रही है दोस्तों, ये देख सकते हैं आपको, बेहतरीन कंडीशन है जी। तो दोस्तों ये था मुकम्मल 385 2015 मॉडल का रिव्यू। तो मेरे भाई और मेरे दोस्तों, इसकी प्राइस की बात करूँ तो 13 लाख रुपये इसकी प्राइस डिमांड है। जो गाड़ी बहुत ही साफ़ सुथरी गाड़ी है और मॉडल भी आपको अच्छा मिलने वाला है दोस्तों। 15 मॉडल है, तो इसकी कापी वगैरह तो नहीं बनी हुई, लेटर पे गाड़ी है 385 2015 मॉडल। तो कॉन्टैक्ट नंबर दोस्तों नोट कर लीजिएगा, 0300 पूरा 67 23 118, 0300 पूरा 67 23 118, ये दोस्तों कॉन्टैक्ट नंबर है ऑनर का। तो जो भाई लेना चाहिए अवेलेबल है सिटी रहीम यार खान में। तो वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि बहुत ही मेहनत होती है दोस्तों ऐसी वीडियो बनाने के लिए। इंशाल्लाह दोस्तों होगी अगली वीडियो में मुलाकात। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।